कल सुबह आपको क्या भूकंप के कुछ झटके महसूस हुए? हाँ जी, मैं अभी झाड़ू काट रही थी तो झाड़ू काटते काटते एकदम बैठे बैठे एकदम उछली मैं, और इतनी जोर से आवाज होता हुआ भूकंप आया कि डर गई मैं, पता नहीं क्या हो गया। और पूरे घर के उठ गए, आस पड़ोस के सब उठ गए यहाँ पे। कितनी देर तक महसूस हुआ झटका? ये कुछ सेकंड के लिए महसूस हुए हैं ये। तो भूकंप के झटके आपको महसूस हुए सुबह? हाँ, वो अभी सुबह 4:30 बजे। कैसा लगा, किस प्रकार से महसूस हुए? ऐसे जमीन से हली, ऐसे दूसरी जमीन पे गिराड़ हुआ। तो फिर आप लोग बाहर आए? हाँ, कितने सेकंड के झटके थे ये? थोड़ी सी देर का, बस सेकंड का। लेकिन बहुत जोर से थे। हाँ, जोर से जमीन हली, जोर से।